नमस्कार दोस्तों, ददवा ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज हम एक नया कीबोर्ड लाए हैं जिसका हम अनबॉक्सिंग करेंगे। पहले कीबोर्ड जो लाए थे वो लोकल कंपनी का था और 250 रुपये का था, जिसकी वजह से उसमें जो बटनें थी वो बहुत अटक रही थी। टाइपिंग करने में बड़ी समस्या आ रही थी। तो हम इस बार नया जो है HP का जो है कीबोर्ड लाए हैं, जो ओरिजिनल है HP कंपनी का, और इसका हम आज अनबॉक्सिंग करेंगे। तो करना। तो दोस्तों, ये नया कीबोर्ड है, HP का है। HP कीबोर्ड 100। तो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो इसको सबसे पहले क्या करते हैं, खोल लेते हैं और इस तरीके से जो है ये HP का जो है कीबोर्ड निकलता है। सबसे पहले देख लेते हैं इसमें डॉक्यूमेंट क्या क्या निकलते हैं। तो ये एक डायरी है, चाइनीज़ भाषा में लिखा हुआ है, पता नहीं क्या है। और ये एक इंग्लिश और विद चाइनीज़ है। बाकी डिब्बे में कुछ नहीं निकलता है, उसको साइड में रखते हैं। ये इसका लोगो है और ये HP वाला। तो ये इसका कीबोर्ड है। यहाँ पर बटनें बिल्कुल स्मूथली इसकी चलती हैं। ये इसका बैक कवर है इस तरीके का, और ये काफ़ी अच्छा है। इसको इस्तेमाल भी किया है हमने, 2 घंटे इस्तेमाल किया है। तो टाइपिंग करने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अगर आप टाइपिंग करना सीखना चाहते हैं तो जो लोकल कीबोर्ड होता है उसमें काफ़ी बटनें टाइट होती हैं, जिसकी वजह से उसमें उंगलियां आपकी बहुत जल्दी दर्द करने लगती हैं। सीखना चाहते हो तो जो है किसी कंपनी का कीबोर्ड लीजिए, क्योंकि इसकी बटनें काफ़ी आसान रहती हैं। उसमें आपको उंगलियां बहुत जल्दी दर्द नहीं करेंगी। ये कीबोर्ड जो है 100 नाम से मॉडल नंबर है, और इसका अगर MRP देखा जाए तो 799 रुपये का है। और ये हमें जो है, बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो इस पर जो है GST जो है 18% के साथ जो है हमें ये 630 रुपये का पड़ा है। हमने एक स्टोर से ख़रीदा है, तो ये वहाँ पर जो है GST सहित जो है 18% GST के साथ 630 रुपये का हमें। हमारा वीडियो कैसा लगा आपको, ये हमें ज़रूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आने वाले समय पर जितने अच्छे अच्छे वीडियो हैं जानकारी से संबंधित वो आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद।